खांसी जुकाम बुखार में हम झट से कोई भी एंटीबायोटिक दवा खा लेते हैं और सोचते हैं कि दवा अपना काम कर रही है, लेकिन विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक नई रिपोर्ट ने चौंकाने वाला खुलासा किया है। WHO ने कुछ एंटीबायोटिक दवाओं के नाम बताए हैं जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन पर अपना असर खो रहे हैं और खून में जानलेवा इन्फेक्शन बन जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लक्षण बेहद सामान्य होते हैं। अगर आपको निमोनिया, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि UTI, TB आदि हुआ है तो खांसी, जुकाम, तेज बुखार, सिर दर्द, उल्टी, कमजोरी, सांस लेने में तकलीफ जैसे लक्षण दिख सकते हैं। बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्टर अक्सर एंटीबायोटिक्स दवाएं खाने की सलाह देते हैं। ग्लोबल एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एंड यूज सर्विलांस सिस्टम ग्लास ने पहली बार 6 साल की समय अवधि में 127 देशों के प्रतिभागियों का अध्ययन किया। इस रिपोर्ट को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने प्रकाशित किया, जिसमें खून में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया के करीब 50% मामलों में एंटीबायोटिक्स दवाओं का असर कम पाया गया। बैक्टीरियल इन्फेक्शन पर एंटीबायोटिक दवाओं का असर खत्म होने को एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस AMR कहा जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट में बताया कि निमोनिया के एसिनोटोबैक्टर SPP जैसे बैक्टीरिया ठीक न होने पर खून में जानलेवा इन्फेक्शन पैदा कर सकते हैं। इनका इलाज करने में लेटेस्ट कार्बेनापेनेम्स ड्रग को असरदार पाया गया था, लेकिन निमोनिया के 8% इन्फेक्शन में दवाओं की ये क्लास बेअसर देखी जा रही है। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन के मुताबिक इस क्लास में एमिपेनिम, पानीपेनिम, डोरीपेनिम, मेरोपेनिम, बायपेनिम, एजापेनिम जैसी दवाएं आती हैं।